वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रेलवे जॉब इन्फॉर्मेशन एंड ब्लॉग पे। तो ये वीडियो स्पेशली ब्लॉग ही है। ब्लॉग ये है कि मैं यहाँ से कोलकाता जाऊँगा और कोलकाता का ब्लॉग सब रहेगा, सफ़र का और वहाँ का रहेगा। और कोलकाता जाने का जो मेन पर्पज़ वही वही एग्ज़ाम है, वो टाइपिंग एग्ज़ाम जो बताया था मैंने लास्ट टाइम, जो क्लर्क का एग्ज़ाम दिया था। तो बस वही एग्ज़ाम के लिए मैं निकल रहा हूँ। अभी सुबह का 4 बज रही है, 6 बजे की गाड़ी है। निकलूँगा, आएगा मेरे जो सीनियर सब है वो आने वाले हैं, उनके साथ निकलूँगा। और बस कैसा कैसा एग्ज़ाम होता है, टाइपिंग एग्ज़ाम कैसा होता है मैं बताऊँगा, ताकि एनटीपीसी सीबीटी 2 में जिसका हुआ है उनको हेल्प मिलेगा कि बहुत सा पोस्ट टाइपिंग वाला है इसमें। मतलब लेवल 2 और लेवल 5 में है, गुड्स गार्ड्स लेवल 5 को छोड़ के, बाकी टाइपिंग वाला लेवल 2 एंड 3 में। तो बस मैं बताऊँगा टाइपिंग कैसा होता है। बस टाइपिंग तो मेरा कोई ख़ास है नहीं, तो होने वाला है नहीं, लेकिन जा रहा हूँ। बस मिलते हैं, आप डायरेक्ट हम देखते हैं कहाँ से मिलेंगे। तो चलिए, शायद गाड़ी उड़ी आ गया है, तो मैं निकलता हूँ और मिलता हूँ। नेक्स्ट स्टेशन में मिलूँगा और अपने सीनियर सबसे मिलाऊँगा। तो चलिए मिलता हूँ। वहाँ जमशेदपुर हम लोग पहुँच गए, टाटा पहुँच गए। उसके बाद हम लोग यहाँ से मतलब हावड़ा के लिए निकले हैं। और एक टाइपिंग एग्ज़ाम है, कल है 4 बजे एग्ज़ाम है। तो बहुत फास्ट हो रहा है। सुबह निकला, टाइम नहीं मिला कि बनाने का। अभी आए तो पहुँचे, तब स्टाफ से बस अब हावड़ा में मिलते हैं। बस अब हावड़ा में अब मिलेंगे हम लोग, और वहाँ रूम लेकर बताऊँगा रूम कैसा है और एग्ज़ाम कैसा। इस टाइपिंग एग्ज़ाम से आपको पता चलेगा किसी का टाइपिंग एग्ज़ाम कैसा होने वाला है। तो मैं ज़रूर बनाऊँगा आगे का ब्लॉग। तो हाँ, 20 का ब्लॉग इसलिए नहीं बना क्योंकि बहुत फास्ट हो रहा है। अब हावड़ा में बनाऊँगा, देखते करना मिलेगा होते हैं। तो पहुँचते हैं हावड़ा और बताऊँगा एग्ज़ाम के बारे कैसे होना है। यहाँ से संतरागाछी पहुँचे, अब यहाँ से लोकल लेके हावड़ा पहुँचेगा और वहाँ से सियालदह जाएंगे, रात को वहीं रुकेंगे। तो मिलते हैं सियालदह में। वो अब हावड़ा पहुँच गए, यहाँ से सियालदह जाएंगे। ये भी लोकल है ना, मस्त है इधर। अच्छा है, बड़ा बड़ा है। घुस रही है क्या गाड़ी? वही है क्या? क्वालिटी वाला मोबाइल है, वीडियो में देखा है। दोनों पंखा के दिखे इसको। ऐसे करिएगा तो दोनों आएगा, देखिए तो चाहिए तो कौन सा? हावड़ा बहुत बड़ा है जी। इसका कितना है, 24 को है कि 23 को? कल हावड़ा पहुंचे थे, हावड़ा से फिर सियालदह गए, यहाँ रूम लिए। तो ये ही रूम था, कोई खास नहीं है। इसमें 3 जन थे हम लोग, एक यहाँ बैठा है, यहाँ इसमें 2 जन थे। इनको तो जानते होंगे, गोरा नाठा एक ही लड़का है। अरे हम लोग का मुकरदम है, छोट का मुकरदम है। तो बस यहाँ से सबका अलग अलग एग्ज़ाम सेंटर है, किसी अलग है। मेरा रजरहट में कुछ, इन लोगों का कहीं और, शोभा बाज़ार में इन लोगों का। तो बस यहाँ से एग्ज़ाम है मेरा 4 बजे, इन लोगों का भी सेम है, 4 बजे ही है। और 4 बजे के बाद 10 मिनट का एग्ज़ाम है, 2 बजे रिपोर्ट करना है। 10 मिनट के एग्ज़ाम के लिए झेल रहे हैं हम लोग। टाइपिंग तो इनका टाइपिंग खतरनाक है, 45 है, इनका 40 है, मेरा तो होते ही नहीं है। तो बस आप देखते हैं एग्ज़ाम कैसे हैं। और ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इससे आपको एनटीपीसी सीबीटी में जो सीबीटी 2 को होने वाला है उसमें बहुत फ़ायदा होना है। सेम इसी तरह का होने वाला एग्ज़ाम टाइपिंग का, तो बताऊंगा कि कैसे एग्ज़ाम रहा और कि कैसे कहाँ पे है, उस जगह का भी वीडियो बनाओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी रूम चेकआउट करूँगा और फिर निकलेंगे। धन्यवाद। तो अब चेकआउट को समय आ गया, तो हम लोग निकलेंगे अब यहाँ से।
लॉक की। बस यहाँ से लेना है बस और जाना है रजरहाट, गाँव वहीं पे है, तो बस जाएंगे। तो बस हावड़ा से रजरहाट में एग्जाम था जो हम लोग से 20 किलोमीटर दूर था। सियालदा में रूम लिए थे तो वहाँ से भी लगभग सेम ही डिस्टेंस था, काफ़ी लंबा डिस्टेंस था। और फिर भी मतलब 3 बस चेंज करके गए वहाँ एग्ज़ाम दिए और काफ़ी बकवास एग्ज़ाम था, कोई खास नहीं। कैसे एग्ज़ाम रहा था अभी तो गाड़ी का बात है कुछ सुनाई नहीं देगा, लेकिन कैसे बीता वो मैं बताऊँगा जहाँ गाड़ी स्लो गई। मेरे साथ था मेरा रूममेट, आप रवि को जानते हो तो वो था, बाकी सीनियर सब पे इधर उधर किया गया। ऐसे एग्ज़ाम था, मानने वाला सही मारा, मेरा स्किप तो था नहीं। बस यही आप ही 8:50 में कुछ मुंबई करके कुछ गाड़ी वो लिए हैं, जमशेदपुर जाकर पहुँच जाएंगे तो 9 बजे 11:30 बजे। इसके बाद बताऊँगा कि क्या है आगे। मेरे साथ 2 स्टाफ है, बस आप खड़गपुर में बात करते हैं कि कैसा किया एग्ज़ाम। गाड़ी रुकेगा तो बताऊँगा देखो, और ज़रूर बहुत अच्छा होने वाला। जो NTPC Civil 2 की तैयारी कर रहा है टाइपिंग के लिए, उसके लिए अच्छा होगा, बताऊँगा कैसा एग्ज़ाम होता है। तो बने रहे मेरे साथ और खड़गपुर में। कुछ बोलिए, कैसे गया एग्ज़ाम, बोलिए। बहुत तेज़ बिताती है, बहुत तेज। एक उसका बड़का भाई हुआ है ये भी बहुत तेज खतरनाक है। एक आग है तो दूसरा पानी है, दोनों जगह। ठीक है, आप मिलते लोग का मूड नहीं है, सब थका हुआ है। बखा रहे हैं, इसको बैठाओ, इसी को लेते हैं। तो रात को हम लोग टाटा पहुँचे थे और फिर टाटा कितने बजे पहुँचे थे? टाटा 11:30 बजे पहुँचे थे। फिर हम लोग वेटिंग रूम में रात भर रुके वहाँ। ये अब आए जो ये हम लोग रूममेट है, जो मतलब बोल सकते हैं असिस्टेंट मेट है और ये तो मेरा सीनियर है, आदर्श मानते हैं, बहुत तेज़ है पढ़ने में। तो टाइपिंग कैसे किया? टाइपिंग सबका एवरेज है, कोई खास स्पीड नहीं है किसी का, बस अपना किया है औकात देखने, पता भी चल गया सबको। तो अब बस आगे का एग्ज़ाम का तैयारी चलेगा कोस्ट गार्ड का। तो मैं रूम जाकर जरूर बताऊँगा कि कैसा गया टाइपिंग, अब क्या यूज़ होने वाला है NTPC में, कैसे होने वाला वो सब बताऊँगा। तो बस यही, आप यहाँ से जनशताब्दी में 10 बजे और फिर यहाँ बस यही मेरे साथ यहाँ और यहाँ इनका टाइपिंग अच्छा है। कैसे किया आपका टाइपिंग? देखिए ना, नहीं बताइए कैसे था टाइपिंग? बहुत बढ़िया बढ़िया गेम का स्पीड भी बहुत अच्छा है। ठीक है, सीनियर है। नहीं आ रहा ना, थोड़ा देर आ रहा है। अंदर डाल दो ये तो जंगली, इसको जानता हूँ। ये भैंसूर लगते हैं, मुंडी ऊपर तो देखिए ना, क्या अंदर में चड्डी नहीं पहना है, ढालिए ना। हाँ पहना तो घुस जा रहा है। घुसे या फिर इसको डालना है। तो बस 10 बजे जनशताब्दी लेंगे। अथी हो गया है, क्या बोलते हैं, छिला के मिलते हैं हम लोग मतलब गाड़ी के टाइम पे। चल बने रहिए। तो बस हम लोग अब पहुँचने वाले रूम, और वहाँ से रूम से टिस्को को बस लेके रूम निकलेंगे। मैं बताऊँगा कि टाइपिंग टेस्ट कैसा हुआ, कैसा किया, पूरा डिटेल में रूम में ज़रूर बताऊँगा। तो मेरे साथ बाकी सब स्टाफ सब आगे बैठा हुआ है, तो ऐसे तो पूरा फुल AC में बैठा हुआ, तो कोई फ़ायदा नहीं है। बाहर निकलेंगे बहुत गर्मी लगने वाला है, बहुत फालतू था कोलकाता में एग्ज़ाम देना। बहुत सा ट्रेनिंग जिसके साथ साथ दिया था, बहुत सा फ्रेंड मिला मेरे साथ, मेरे रूममेट भी है मेरे साथ ही था। मज़ा भी है, लेकिन गर्मी में इतना दूर जाना बहुत फालतू का काम भी है। फिर आप आके मिलते हैं रूम में, देखते हैं टिस्को को बस मिलता है कि नहीं। बस वही सेम जगह है, सेम गाड़ी है, वही आना जाना है।
देखिए टाइपिंग मारने वाला बहुत तेज़ी से मार लिया, मतलब जो उसको सच में एग्ज़ाम निकालना था वो, मतलब लीव लेके छुट्टी लेके प्रैक्टिस किया, क्लासेस किया, और एक हम थे बेकर जैसा जो रूम में ही रह गए ना टाइपिंग किया। वरना मेरे आसपास मारने वाला अगर रूम में 10 बंदा है तो 8 बंदा बढ़िया टाइपिंग मार रहा था। तो बोल सकते हैं बहुत, मेरे लिए तो बहुत ख़राब हो गया, क्योंकि मेरा एग्ज़ाम जितना अच्छा गया था उससे ख़राब, बहुत ज़्यादा ख़राब, इतना ख़राब एग्ज़ाम हम कभी नहीं दिए जो इस बार टाइपिंग टेस्ट दिया। बहुत बुरा भी लगा, और सबसे बुरा गर्मी भी था। गर्मी छोड़िए, अगर एग्ज़ाम अच्छा जाता तो सब बढ़िया रहता, लेकिन फालतू से बीता है। चलिए आप रूम पहुँच के बताऊँगा डिटेल कैसे, और ये भी इम्पोर्टेंट इसलिए रहेगा क्योंकि एनटीपीसी में सेम ऐसे ही एग्ज़ाम होने रहा है टाइपिंग टेस्ट, तो ज़रूर वीडियो देखिएगा। आप चलिए मिलते हैं, बाकी सब जन उठ रहे हैं, पहुँचने वाले हम लोग, तो मिलते हैं बने देर में, और एक बार डायरेक्ट रूम में मिलते हैं, ठीक है। तो बस अभी रूम ही पहुँचे हैं, बस 2 बजे के आसपास तो रूम पहुँचे हैं, और रूम वही सेम जन शताब्दी से आए हैं, अभी रूम पहुँचा। और सबसे इम्पोर्टेंट कि एग्ज़ाम कैसा गया, टाइपिंग कैसा था, एनटीपीसी सीवीटी के लिए, जो एनटीपीसी के लिए जो टाइपिंग टेस्ट उसमें कितना हेल्पफुल रहने वाला है, ये सब इस वीडियो में मैं बताऊँगा, ठीक है। तो एक्चुअली में जो से भी है, टाइपिंग टेस्ट कैसा गया, टाइपिंग टेस्ट में मेरा तो टाइपिंग बढ़िया नहीं था, तो मुझे उतना अच्छा गया नहीं। तो और कैसा होता है वो, मैं पहली बार टाइपिंग टेस्ट दिया सॉरी, तो इतना फास्ट टाइम जाता है, तो मुझे लगा ही नहीं कि 10 मिनट का हम टेस्ट दिए उसके, मतलब बहुत ही ज़्यादा, जो हम पहले यहाँ लैपटॉप वगैरह या मोबाइल में मार रहे थे उसके तुलना में वहाँ मुझे लगा कि टाइम बहुत तेज़ी से भाग रहा था, बहुत तेज़ी से अजीब सा लगा, और जैसे बैठा वैसे टाइम ख़त्म भी हो गया, पता भी नहीं चला। चलो हुआ क्या कि सबसे पहले ये मेरा जो कोलकाता का ये मतलब रजरहट कोई प्लेस है, TWN टावर था, वहीं वहीं पे एग्ज़ाम था, तो एग्ज़ाम सेंटर में घुस गया, मतलब 1.5 घंटा पहले घुसा दिया गया था, ठीक है। हम घुसे थे लगभग 2:30 बजे के आसपास, एग्ज़ाम था, एग्ज़ाम चालू हुआ सोचिए, मतलब 4 बजे बोल के 4:30 में एग्ज़ाम चालू किया, ठीक है, लगभग 4:30 में चालू किया, तो 3 बजे 3:30 के 3:45 के आसपास हम लोग को बोला गया कि 4 बजे के आसपास कि आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो उन लोगों को अपना एक ये था, मतलब अपना एक साइट था, उस साइट को खोला गया, और उसमें जैसे हम लोग प्रोसेस टू लॉगिन वगैरह किए, तो सबसे प्रैक्टिस सेट खुला, तो उसमें सबने मारा, तो मेरा तो स्पीड था नहीं, तो मेरे आसपास जो था सबने अपना प्रैक्टिस किया, हम भी कुछ किए। तो उसके बाद लगभग 4:25 के समय था, तो हम लोग को प्रोसेस टू लॉगिन आगे बढ़ाया गया, उसको आई कंफर्म करके, तब उसमें डेट ऑफ बर्थ ये हम लोग को ढालने दिया, और पासवर्ड नहीं सॉरी रोल नंबर, और पासवर्ड में था डेट ऑफ बर्थ, तो ढालने बोला, और बोला कि जैसे लॉगिन बोलूँगा तब लॉगिन करना, वैसे नहीं। और हुआ क्या कि आया अचानक से, बोला लॉगिन करो, और लॉगिन जैसे किया, बोला टाइम भी वैसे चालू, जैसे लॉगिन किया टाइम काउंट चालू हो गया। अब उसमें मतलब अजीब सा लगा कि साला, और सब तेज़ी से मार रहा था, और आपका स्पीड, मेरा स्पीड तो था नहीं उतना, तो मैं भी अपना जितना हो सका उतना कोशिश किया कि हो जाता तो जल्दी जैसे भी एग्ज़ाम दे दूँ। तो मैं भी अपना हमारा जितना हो सका, तो मेरा तो उतना हुआ नहीं एक्चुअली में। हर हर सेंटेंस बोले, हर वर्ड बोले, उसमें परसेंटेज वाइज इंक्रीज हो रहे थे, मैंने एक बोलते हैं ना लोडिंग जैसा होता है, बढ़ते रहता है, वैसे परसेंटेज बढ़ रहे थे। एक वर्ड मारे, मान लीजिए हम एक बता रहे, तो 0.5% बढ़ा, तो वो परसेंटेज आपको 100 तक करना था, जो कंप्लीट हो जाता। तो ऐसे करके जितना वर्ड टाइप करते जाएंगे। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट ये हो गया कि बैक स्पेस का खेल क्या था, तो हम जितना मार सका मेरे से तो हुआ नहीं। अब परसेंटेज बताऊंगा नहीं तो आप बोलेंगे बहुत बड़ा बोका है ये, तो मैं वैसा कुछ बदलने वाला नहीं है। तो बाकी खेल था वहाँ पे बैक स्पेस का। इंस्ट्रक्शन में बोला करेक्शन नॉट अलाउड, लेकिन वहाँ का इंस्ट्रक्शन जब खुला तो वहाँ बोल दिया गया था बैक स्पेस यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत जन डर के मारे नहीं किया, बहुत जन कर लिया। अब क्या होगा वो अभी तक किसी को नहीं मालूम। किसी को लग रहा समय बहुत तेज़ी से गया, एक्चुअली में जैसे लॉगिन किया वैसे समय चालू, एक पैराग्राफ था उसको करना था। बहुत जन तो स्पेस या तो इंटर प्रेस करके आप बोल सकते हैं और रिपीट मारने लग गए
उसको फिर से मारने लगे। जिसका स्पीड है, जिसका तो साला फुल पैराग्राफ नहीं हो रहा था, तो वैसे ही रहा एग्ज़ाम। बस मतलब आप लॉगिन कीजिए, आपका टाइम चालू और बहुत फास्ट से मतलब टाइम बीतता है। बस यही था। फिर रिटर्न हुए अब वहाँ से आपको पता कोलकाता से फिर रात को कुछ मुंबई सीएमटी करके था, वो 8 बजे था, जो टाटा 11:30 बजे पहुँचा है। ठीक है, 11:30 बजे पहुँचा है, तो हम सोचे घर क्या जाए, 11:30 बजे पहुँचाएँ, इधर उतरते करते जाते तो 12 बज गया। तो फिर सोचे घर क्यों जाए इतना रात में, तो वहीं वेटिंग रूम फर्स्ट क्लास में सो गए वहीं पे। सुबह उठ के आ गए वापस, घर से बात कर लिए थे। तो यही हुआ, यही था बस। अभी जनशताब्दी लेके आ गए इधर, और कल से फिर वो अपना रोज़मर्रा में फंस जाना है। यही था, ये छोटा सा वीडियो और ब्लॉगिंग का थ्रू हम बता रहे थे कैसा एग्ज़ाम था। और रूम में तो कोई है नहीं मेरा, तो फिर चलिए अब मुझे कुछ सफाई वगैरह करना है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत जल्दी वीडियो आप लाऊंगा, आप कोई प्रेशर नहीं। हाँ, टाइपिंग आप समझ लिए, मुझे रोज़ मारना है, और आप लोग भी रोज़ मारिए टाइपिंग, क्योंकि एनटीपीसी में काम आने वाला है। टाइपिंग मारिए, ये साउंड होना चाहिए उधर पे, ये मुझे लगा। तो अब देखते हैं क्या होता है। तो अब एनटीपीसी का तैयारी करते हैं, और अपना बाकी गुड्स गार्ड का जो एग्ज़ाम उसका प्रिपरेशन करना होगा। एक तो हाथ से गया, बार बार तो नहीं जाने दे सकता। तो एग्जाम्पल अच्छा वाला बनना चाहता हूँ, खराब वाला नहीं। किस वाला ये छोड़िए ऐसे बात। तो बताइएगा वीडियो कैसे लगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो बहुत जल्दी आने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।